अरे यहाँ पे तो बहुत सारा जानवर था, किधर गया? हमको देखना पड़ेगा। यहाँ से लगता है जानवर कहीं चला गया होगा। चलो चलो देखते हैं किधर गया। चलो बच्चों, देखते हैं कहाँ पे है। अरे देखो देखो, यहाँ पे आ गया लगता है पूरा जानवर। देखो इस जंगल में यहाँ पे छुप गया। चलो चलो, जल्दी से हम इनको उठाते हैं। चलो। अरे देखो ये है। अरे ये क्या है ये? अरे ये तो अपना पांडा है। चलो इस पांडे को यहाँ पे रख देते हैं और देखते हैं और क्या है। अरे अभी तो बहुत सारे जानवर हैं इस जंगल में, यहाँ पे आ गए हैं। चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। ये शायद ये भाग के आ गए। चलो इसको भी उठा लेते हैं। इसको भी यहाँ पे रख देते। ये देखो, ये तो वाइट कलर का पांडा है बच्चों। लगता है अभी जंगल में बहुत सारा खिलौना है। चलो चलो उठाते हैं। ये क्या है? अरे ये तो एक एलिफेंट है। और इस एलिफेंट को यहाँ पे रख देते हैं। चलो और देखते हैं और क्या है इस जंगल में। अरे अभी तो बहुत सारे जानवर यहाँ पे आ गए हैं। ये क्या है? अरे ये तो गाय है। चलो इस गाय को यहाँ पे रख देते हैं। अभी देखो बहुत सारा जानवर हो गया। अभी इस जंगल में देखते हैं और क्या क्या मिलता है। चलो। अरे ये देखो, ये तो एक घोड़ा है। अरे इस घोड़े को यहाँ पे रख देते हैं। चलो और देखते हैं और क्या क्या है। अरे यहाँ पे कुछ तो डला है। इस जंगल में तो बहुत सारी चीजें हैं। वाह देखो, मजा आ गया। ये तो एक भेड़ है। भेड़ नहीं, ये तो एक गाय है। चलो इस गाय को यहाँ पे रख देते हैं। अरे देखो कितना सारा यहाँ पे जानवर है जंगल में। अरे ये एक और चीज मिला, देखो यहाँ पे। अरे ये तो एक हिरन है। चलो इस हिरन को भी यहाँ पे रख देते हैं और देखते और क्या। अरे यहाँ पे देखो, ये क्या डाला हुआ है? अरे इसको देखो, ये देखो, ये तो एक और हिरन मिल गई हमको। चलो इस हिरन को ना यहाँ पे रख देते हैं। अरे देखो कितना सारा खिलौना हो गया। चलो और देखते हैं और कितने जानवर हैं यहाँ पे। अरे देखो, ये देखो, ये तो वाइट कलर का भेड़ है। अरे ये वाइट कलर का भेड़ क्या कर रहा था? चलो इसको भी यहाँ पे रख देते हैं। और अभी जंगल में बहुत सारा जानवर है। चलो यहाँ पे देखो। अरे ये देखो, ये तो एक शेर है। अरे ये शेर क्या कर रहा है इस जंगल में? यहाँ पे शेर भी था। चलो इस शेर को भी यहाँ पे रख देते हैं। चलो और देखते हैं और कुछ भी होगा क्या इस जंगल में। अरे बहुत सारी चीजें हैं। अरे ये देखो, ये क्या है? अरे ये तो घोड़ा है। चलो इस घोड़े को भी यहाँ पे रख देते हैं और देखते हैं और कुछ है क्या। अरे यहाँ पे देखो, ये एक और चीज डली हुई है। अरे ये देखो, ये तो भेड़ है। चलो येलो कलर की भेड़ है ये, इसको भी रख दिया। अरे देखो कितना सारा खिलौना मिल गया। चलो ये जानवर शायद जंगल में भाग गए थे, हमने तो इनको बचा लिया। चलो चलो बच्चों, लाइक कर देना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।